Name of the topic: Brownian moment. When a colloidal solution are viewed under the powerful ultra microscope, the colloid particles appear to be a state of continuous zigzag motion all over the field of view. जहाँ तक देख सकते हैं वहाँ तक उनका zigzag motion दिखने मिलेगा. And this motion was first observed by British botanist Robert Brown and known as Brownian moment. This motion is independent of nature of colloid but depends on the size of particle and viscosity of the solution. यानी कि every colloidal particle perform this zigzag motion. It is independent nature of the colloid particles. But it is depends on what? Size of particle and the viscosity. Smaller the size and lesser the viscosity, that means faster the motion. The Brownian moment has been explained to be due to unbalanced bombardment of the particles by the molecule of the dispersion medium. Dispersion medium, that means solvent. Solvent ke molecule abhi bhi true size mein hai. Okay? And wo bhi a continuous motion mein hai. To unka bombarding action hota hai. Kiske to? Kiske ho? Colloidal particles ke to. That's why wo zigzag motion karte hai. And the Brownian moment has steering effect which does not permit the particles to settle and thus responsible for the stability of soil. Brownian moment की वजह से वो always motion में रहता है particle, कभी भी settle नहीं होता है. Then और इसलिए soil को क्या provide करता है? Stability. Charge on colloidal particles. Colloidal particles always carry an electric charge. उनके पास always एक electric charge होता है. The nature of this charge is same on all the particles in a given colloidal solution and may be either positive or negative. सारे colloidal particles के पास एक जैसा चार्ज होता है. एक पॉजिटिव तो सारे पॉजिटिव, एक नेगेटिव तो सारे नेगेटिव. At a list of some common sol with a nature of charge on their particles are given below. That positive charge में कौन आएगा? Hydrate metallic oxide like Al2O3XH2O, CrO3XH2O, Fe2O3XH2, as well as oxide में TiO2. ये सब कौन से है? Positively charged. But negative में metals like copper, silver, gold, metallic sulfide like H2S3, Sb2S3, CbS, arsenic sulfide, antimony sulfide, cadmium sulfide, सारे sulfide इसमें आएंगे. Oxide positive में आएंगे. With hydroxide कभी कभी आते हैं तो वो भी positive में आते. Basic dyestuff methylene blue sol वो किसमें आता है? पॉजिटिव में. बट सामने एसिडिक डाइस्टफ लाइक ईओसीन, कॉन्गो रेड सॉल, वो किसमें आते हैं? नेगेटिव. कुछ नेचरलिंग नेचर सब्सटेंस लाइक हीमोग्लोबिन ब्लड, वो किसमें आता है? पॉजिटिव में. और सॉल ऑफ स्टार्च, गम, जेलिटिन, क्ले, चारकोल, वो सब किसमें आता है? नेगेटिव चार्ज सॉल में. द प्रेजेंस ऑफ इक्वल एंड सिमिलर चार्ज ऑन द कोलाइडर पार्टिकल इज लार्जली रिस्पॉन्सिबल इन प्रोवाइडिंग स्टेबिलिटी to the colloidal solution because the repulsive force between the charged particles having the same charge prevent them from coalescing and aggregating when they come close to one another. Suppose ek particle jiske upar negative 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 charge hai, dusra colloid particle uske upar bhi same hi charge hai, and that's why negative negative ke beech mein kya hoga, and that's why this charge provides the stability to solve because this repulsion prevent them to coalescing or a एग्रीगेटिंग. अगर वो एग्रीगेट हो जाएगा तो प्रेसिपिटेट्स बन जाएंगे. तो ये चार्ज उनको क्या करता है? हेल्प करता है. द चार्ज ऑन द सॉल पार्टिकल इज ड्यू टू वन और अ मोर रीजंस. ये चार्ज एक या एक से ज्यादा रीजन की वजह से होता है, उसमें से कुछ एक्सप्लेन करते हैं. नंबर वन, ड्यू टू द इलेक्ट्रॉन कैप्चर बाय द सॉल पार्टिकल ड्यूरिंग द इलेक्ट्रो डिस्पर्शन ऑफ मेटल. जब इलेक्ट्रो डिस्पर्शन होता है मेटल का, तब सॉल पार्टिकल क्या कैप्चर कर लेते हैं? इलेक्ट्रॉन कैप्चर कर लेते हैं. इसीलिए उनके ऊपर कौन सा चार्ज आ जाता है? नेगेटिव चार्ज. या तो फिर द प्रेफरेंशियल एब्जॉर्प्शन ऑफ द आयंस फ्रॉम द सॉल्यूशन एंड और ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल डबल लेयर. जब वो प्रेफरेंशियल एब्जॉर्प्शन करेंगे किसी आयन का सॉल्यूशन में से, पॉजिटिव या तो फिर नेगेटिव, तब उनके ऊपर डबल लेयर फॉर्मेशन होगा, इलेक्ट्रिकल डबल लेयर फॉर्मेशन, जस्ट लाइक कैपेसिटर, जिसका मैकेनिज्म लेटर ऑन पढ़ने वाला है. डेवलपमेंट ऑफ द चार्ज ऑन द सॉल पार्टिकल बाय प्रेफरेंशियल एब्जॉर्प्शन आयंस is described below. The sol particles acquire positive or negative charge by preferential adsorption of positive or negative ion. Agar positive ion adsorb hoga to positive charge, negative ion adsorb hoga to negative charge. So when two or more ions are present in a dispersion medium, preferential adsorption of the ions
common to the colloidal particle usually take common sorry common to the colloid particle usually take place. This can be explained by taking the following example. Suppose when highly diluted solution of silver nitrate yani AgNO3 is added to highly diluted potassium iodide, that means KI, then AgI ke sath kya banayega? AgI. Or a solution mein abhi bhi K plus, NO3 minus, Ag plus, I minus, aise ions present ho gaye. The precipitated silver iodide, this one, silver iodide, adsorb the iodide ion from the dispersion medium. Kisko adsorb karega? Iodide ion ko. Okay, and negatively charged colloids all results. This one. Usko negative charge aayega. Kyunki usne kisko adsorb kar liya apne surface pe? I minus, negative ion, iodide ion ko. However, when KI solution is added to AgNO3, अभी हमने AgNO3 को KI में ऐड किया, अगर उल्टा करें, KI plus क्या करें? AgNO3, तो बनेगा तो same to same AgI ही, solution में K plus, I minus, Ag plus, NO3 minus, ऐसे ions present होंगे, but out of them, वो किसका adsorption करेगा? Preferential adsorption है, according to size adsorption होगा, और वो किसका है? Ag plus का. Then AgNO3 solution positively charged sol results due to the adsorption of which ion? Ag plus ion from dispersion medium. Likewise, when you add FeCl3 into the excess of hot water, FeCl3 plus H2O, hot water, a positively charged sol of hydrate ferric oxide is formed due to the adsorption of which ion? Fe plus ion, Fe2O3 plus XH2O. Agar ke sath add karenge, तो कौन सा एड्सॉर्प्शन होगा? एफी प्लस थ्री आयन का. कौन सा एड्सॉर्प्शन होगा? एंड दैट इज द पॉजिटिव सोल. कौन सा सोल होगा? पॉजिटिव सोल. हाउएवर व्हेन फेरिक क्लोराइड इज एडेड टू NaOH सॉल्यूशन, अ नेगेटिवली चार्ज्ड सोल इज ऑब्टेंड व्हिच इज विद एड्सॉर्प्शन ऑफ व्हिच माइनस आयन? OH माइनस. तो Fe2O3 टू XH2O, OH माइनस आयन, नेगेटिवली चार्ज. लाइकवाइज प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन की वजह से कोलाइड पार्टिकल्स पे क्या आएगा? चार्ज. कभी पॉजिटिव तो कभी नेगेटिव. अभी दो एग्जांपल्स हमने देख लिया कि हाउ कोलाइडल पार्टिकल्स गोइंग टू बी एक्वायर चार्ज. अब समझते हैं आगे क्या होगा. हैविंग एक्वायर अ पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज बाय सिलेक्टिव एड्सॉर्प्शन ऑन द सरफेस ऑफ कोलाइड पार्टिकल एज स्टेटेड अबव, दिस लेयर अट्रैक्ट्स काउंटर आयंस टू फॉर्म मीडियम सॉरी टू फॉर्म द मीडियम फॉर्मिंग अ सेकेंड लेयर एज सून एज बिलो. सपोज आई माइनस होगा तो किसको अट्रैक्ट करेगा? K प्लस को. और Ag प्लस है तो किसको अट्रैक्ट करेगा? I माइनस को. कुछ ऐसा होगा. सपोज दिस इज द AgI सॉलिड कोलाइडल पार्टिकल, उसने अपने सरफेस पे किसको एब्जॉर्ब किया? तो I माइनस अपने अराउंड किसको एब्जॉर्ब करेगा? K प्लस. तो एक दो लेयर आए. द फर्स्ट लेयर इज द फिक्स्ड लेयर दैट इज एब्जॉर्ब्ड ऑन द सरफेस ऑफ कोलाइड पार्टिकल्स, बट सेकंड इज वेरिएबल लेयर. K प्लस चेंज हो सकते हैं, अपने से कर सकते हैं. बट ऐसे दो लेयर आए जो इसमें एक नेगेटिव चार्ज हो और दूसरा पॉजिटिव, तो दोनों लेयर के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा नेगेटिव एंड पॉजिटिव की वजह से. दैट पोटेंशियल इज नोन एज थीटा पोटेंशियल. समझते हैं. अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू लेयर ऑफ अपोजिट चार्ज अराउंड द कोलाइडर पार्टिकल इज कॉल्ड हेमहोल्ट्स इलेक्ट्रिकल डबल लेयर, एंड अकॉर्डिंग टू द मॉडर्न व्यू द फर्स्ट लेयर ऑफ आयंस फर्मली हेल्ड एंड दैट इज टर्म्ड एज फिक्स्ड लेयर. तो इतना स्ट्रॉन्ग हेल्ड हुआ है कि हिलेगा भी नहीं, दैट मीन्स फिक्स्ड लेयर. While second layer is mobile and which is termed as diffuse layer. Figure shows the formation of double layer. तो आया double layer formation. दो तरह से charge acquire हो सकता था, electron से या तो फिर preferential absorption of ion की वजह से. जब preferential absorption of ion होगा तो double layer formation होगा. कौन सा double layer? Clear हुआ यहाँ तक? Since separation of charge is set of potential, the charge of opposite sign on the fixed and diffused part of the double layer result in the difference in a potential between this layer in the same manner as the potential difference is developed in the capacitor. Capacitor में कैसे दो प्लेट होते हैं, negative charge दूसरा positive charge, वैसे यहाँ पे दो लेयर है, एक negative layer दूसरा positive, दोनों के बीच में क्या create होगा? Potential difference. This potential difference between the fixed layer and diffuse layer of opposite charge is called electrokinetic potential, or also known as theta potential. If two particles of an insoluble material, that means precipitates, do not have a double layer,
they come close enough and the attractive van der Waals forces pull them together. अगर ऐसा डबल लेयर नहीं होता तो ये दो कोलाइड पार्टिकल एक दूसरे के नजदीक जाते और कौन सा फोर्स लगता फिर, वैन डर वाल अट्रैक्शन, और दोनों एक दूसरे के साथ मिक्स होके एग्रीगेट होके बड़े साइज के बन जाते, यानी कि प्रेसिपिटेट्स बन जाएंगे. व्हेन पार्टिकल पोजेसेस डबल लेयर, अगर वो डबल लेयर पोजेस करते हैं, देन ओवरऑल इफेक्ट ऑफ पार्टिकल रिपल ईच अदर, क्योंकि एक पे पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव नेगेटिव, उसके बाद पॉजिटिव पॉजिटिव आएगा, ऐसा दूसरा पार्टिकल जिसके अराउंड नेगेटिव नेगेटिव हो और डिफ्यूज लेयर किसका हो पॉजिटिव पॉजिटिव, दोनों के बीच में क्या लगेगा, रिपल्सन लगेगा. आए समझ में? सो दे रिपल ईच अदर एट अ लार्ज डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन. जब डबल लेयर है तो पोटेंशियल ज्यादा होगा, एक दूसरे को लार्ज डिस्टेंस से भी रिपल करेगा एंड प्रिवेंट देयर क्लोज अप्रोच एंड दे रिमेन डिस्पर्स्ड इन अ कोलाइड इज स्टेबलाइज. ड्यू टू दिस डबल लेयर फॉर्मेशन कोलाइड क्या हो जाता है, स्टेबलाइज. अगर सिंगल लेयर होता तो थोड़े नजदीक आ जाते. डबल लेयर का फायदा समझ में आया, डबल लेयर फॉर्मेशन की वजह से लार्ज डिस्टेंस से भी रिपल कर लेते एक दूसरे को, और रिपल्सन की वजह से शायद चीक चेक मोमेंट होता हो, बॉम्बार्डेड वाला तो है ही रीजन, बट एक दूसरे के नजदीक भी उसीलिए नहीं आते, आएंगे बट दूसरा उसको रिपल करेगा तो तुरंत अपना पाथ क्या कर लेंगे, चेंज कर लेंगे, ऐसे घूमते रहेंगे. द एडिशन ऑफ मोर इलेक्ट्रोलाइट टू द सॉल्ट सप्रेस द डिफ्यूज्ड डबल लेयर एंड रिड्यूस द जीटा पोटेंशियल. आगे छेटा था, यहाँ पे जीटा कर दिया, स्पेलिंग में थोड़ा ओके. एंड दिस डिक्रीज द इलेक्ट्रोस्टेटिक रिपल्सन. अगर हम इलेक्ट्रोलाइट ऐड करते तो न्यूट्रलाइजेशन हो जाएगा, वो जो लेयर पे चार्ज था ना पॉजिटिव नेगेटिव, न्यूट्रल होता जाएगा. न्यूट्रल होता जाएगा तो जो चीटा पोटेंशियल है वो क्या होगा, कम. पोटेंशियल कम हो जाएगा तो रिपल्सन जो था वो कम हो गया. रिपल्सन कम हो गया तो एक दूसरे से नजदीक जाएंगे, एक दूसरे से नजदीक जाएंगे तो रेसिप्रेट्स बनाएंगे. ओके, एंड देन रिपल्सन बिटवीन द पार्टिकल्स टू अ लार्ज एक्सटेंट एंड द कोलाइड आर रेसिप्रेट्स, एंड दैट इज व्हाई कोलाइड इज अ पर्टिकुलरली सेंसिटिव टू अपोजिट चार्ज. एंड चार्ज मेजर करने के लिए कोलाइड पे जो प्रोसेस होता है या जो इंस्ट्रूमेंट होता है, दैट इज नोन एज इलेक्ट्रोफोरेसिस. द एग्जिस्टेंस ऑफ चार्ज ऑन द कोलाइड पार्टिकल इज कन्फर्म्ड बाय द इलेक्ट्रोफोरेसिस एक्सपेरिमेंट. व्हेन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज अप्लाइड अक्रॉस टू प्लेटिनम इलेक्ट्रोड डिपिंग इन अ कोलाइडल सॉल्यूशन, अ कोलाइडल पार्टिकल्स मूव टुवर्ड्स द वन और द अदर इलेक्ट्रोड, कोई एक इलेक्ट्रोड की ओर जाएंगे. द मूवमेंट ऑफ कोलाइड पार्टिकल अंडर द अप्लाइड इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज कॉल्ड इलेक्ट्रोफोरेसिस. पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल मूव टूवर्ड्स द कैथोड, बिकॉज कैथोड कैसा होगा, नेगेटिव, व्हाइल नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स मूव टूवर्ड्स द एनोड. ओके, अगर आपको इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है तो एओ कैरी, एनोड कैथोड, कैसे क्या था, एओ कैरी, एनोड पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन, मतलब इलेक्ट्रॉन रिमूविंग ऑफ इलेक्ट्रॉन. ओके, तो उस वक्त यहाँ पे जो एनोड था ना, रिमूविंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी कि उस मानो की NaCl ले लेते, तो Cl माइनस कन्वर्ट्स इनटू Cl2 प्लस इलेक्ट्रॉन माइनस. बट ध्यान देना, उस वक्त एनोड की ओर कौन से आयन गए थे, नेगेटिव गए थे, और अभी हमारे लिए क्या है, पॉजिटिव चार्ज मूव्स टूवर्ड्स द कैथोड एंड नेगेटिव आ गया, नेगेटिव मूव्स टूवर्ड्स द एनोड. आया समझ में, उस तरह से हो रहा है ना. ये हमने फोर्थ थर्ड चैप्टर पढ़ा है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, NaCl का क्या करवाना था, क्या बोल जाए, NaCl को इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स में लेके इलेक्ट्रिसिटी पास करते हो तो प्रोडक्शन ऑफ Na एंड प्रोडक्शन ऑफ Cl2. ओके, इलेक्ट्रोलिसिस बोल दो, दैट NaCl का इलेक्ट्रोलिसिस रिएक्शन करवाते थे तो Cl माइनस आयन किसके ओर जाते थे, एनोड की ओर, और कैथोड की ओर कौन जाता था, Na प्लस, टेकिंग इलेक्ट्रॉन कन्वर्ट्स इनटू, कैथोड पे कौन सा रिएक्शन होता था, रिडक्शन, हिट हो रहे तो कैथोड की ओर जाएगा पॉजिटिव और एनोड की ओर जाएगा, क्योंकि एनोड नेगेटिव होता है, नहीं एनोड पॉजिटिव, वो देखो वो डिपेंड्स है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है या फिर इलेक्ट्रोलिसिस करवा रहे हो, दोनों में अलग अलग है. ओके, बैटरी और इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, ये दो चीज जो है ना उसमें अलग अलग होता है. तो अभी के लिए आपका क्लियर हो गया है. दिस कैन बी डेमोन्स्ट्रेटेड बाई द फॉलोइंग एक्सपेरिमेंट, जिसमें हमें यू शेप का एक वेसल लेना है जिसके अंदर हमने कोलाइड सोल्यूशन पुट कर दिया,
उसने दो इलेक्ट्रॉन लिया प्लेटिनम, और मानो कि सारे कोलाइड पार्टिकल्स ऐसे एनोड पे जाके, पॉजिटिव पे जाके क्या हो जाते, स्टक हो जाते, मतलब कि उसका चार्ज कौन सा था, नेगेटिव। अगर इस साइड जाके स्टक हो जाते तो उसका चार्ज क्या होता है, कोलाइड पार्टिकल पॉजिटिव। व्हेन इलेक्ट्रोफोरेसिस यानी कि मोमेंट ऑफ पार्टिकल इज प्रिवेंटेड बाय सम सुटेबल मींस, इट इज ऑब्जर्व दैट डिस्पर्शन मीडियम बिगिंस टू मूव इन अ इलेक्ट्रिक फील्ड। मानो कि यहाँ पे कोई मेम्ब्रेन रख देता हूँ और कोलाइड पार्टिकल को मूव करने से रोक लेता हूँ, तो ऐसा दिखने मिला कि मीडियम मूव हो रहा है। क्या मूव हो रहा है, मीडियम, जस्ट लाइक सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट में सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू सिर्फ सॉल्वेंट के मोलिक्यूल्स मूव होते थे। ऐसा होता था तो हमने उसको क्या नाम दिया था, ऑस्मेसिस। ओके, मतलब उल्टा करवाया तो रिवर्स ऑस्मेसिस, बट अपने आप हो तो ऑस्मेसिस। तो वैसे यहाँ पे डिस्पर्शन मीडियम जब शिफ्ट होता हो तो उसको क्या नाम देंगे, इलेक्ट्रो ऑस्मेसिस। इलेक्ट्रिक फील्ड तो अप्लाई करना ही है, दैट्स व्हाई इट्स इलेक्ट्रो ऑस्मेसिस। आया समझ में। एंड द लास्ट प्रॉपर्टी ऑफ द कोलाइडल्स आर कोएगुलेशन एंड प्रेसिपरेशन। द स्टेबिलिटी ऑफ द लायोफोबिक सॉल इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ द चार्ज ऑन अ कोलाइडल पार्टिकल्स। स्टेबिलिटी किसकी वजह से, चार्ज की वजह से। एंड इफ समहाउ चार्ज इज रिमूव, पार्टिकल विल कम नियर टू ईच अदर एंड फॉर्म एग्रीगेट्स, कोएगुलेट एंड सेटल डाउन अंडर द फोर्स ऑफ ग्रेविटी। अगर किसी तरह से चार्ज निकल गया तो एक दूसरे से नजदीक आएंगे, एग्रीगेट हो गए और अंडर द ग्रेविटी क्या हो जाएंगे, बैठ जाएंगे। क्लियर हुआ यहां तक। नाउ द प्रोसेस ऑफ सेटलिंग द कोलाइडल पार्टिकल्स इज कॉल्ड कोएगुलेशन और प्रेसिपिटेशन ऑफ सॉल्ट। तो हाउ वी कैरीड आउट प्रेसिपिटेशन, हाउ वी कैरीड आउट कोएगुलेशन, वो समझते हैं। सो देयर आर सर्टेन वे। फर्स्ट वन इज इलेक्ट्रोफोरेसिस। द कोलाइडल पार्टिकल्स मूव टुवर्ड्स द ऑपोजिटली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड एंड गेट डिस्चार्ज्ड एंड प्रेसिपिटेटेड। व्हाई, बिकॉज इलेक्ट्रोफोरेसिस में किसी एक इलेक्ट्रोड की ओर वो जाएंगे, सपोज नेगेटिव है तो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड क्या हो जाएगी, और पॉजिटिव है तो फिर वहां पे जाके न्यूट्रल हो जाएंगे। न्यूट्रल हो जाएंगे तो अपने आप एक दूसरे से एग्रीगेट होना चालू कर देंगे और क्या बन जाएंगे, प्रेसिपिटेट्स। बाय मिक्सिंग टू ऑपोजिटली चार्ज्ड सॉल्ट, ऑपोजिटली चार्ज्ड सॉल्ट व्हेन मिक्स्ड इन ऑलमोस्ट इक्वल प्रोपोर्शन न्यूट्रलाइज दैट चार्ज एंड गेट पार्शियली और कंप्लीटली। दोनों ऑपोजिटली चार्ज्ड थे, मतलब कि एक नेगेटिव था तो दूसरा पॉजिटिव, एक दूसरे के साथ मिक्स किया तो एक दूसरे को क्या कर लेंगे, न्यूट्रलाइज। जैसे उनके ऊपर साथ चार्ज गया वो एक दूसरे से नजदीक जाएंगे ड्यू टू द वैन डर वाल अट्रैक्शन, प्रेसिपिटेट्स बनाएंगे और क्या हो जाएंगे, कोएगुलेट। मिक्सिंग हाइड्रेट फेरिक ऑक्साइड, वो कौन सा सॉल्ट था, पॉजिटिव, एंड आर्सेनियस सल्फाइड, वो कौन सा सॉल्ट था, ब्रिंग देम इन द प्रेसिपिटेट फॉर्म्स, एंड दिस वाज कोएगुलेशन कॉल्ड म्यूचुअल कोएगुलेशन। थर्ड है बाय बॉइलिंग। व्हेन द सॉल्ट इज बॉइल्ड the adsorbed layer is disturbed due to the increased collision with the molecules of dispersion medium, solid particles ke upar adsorbed layer tha, then increase karne se, temperature increase karne se layer mein kya create hota hai, disturbance. Kyun, kyunki is layer mein surface pe jo particles hai uske sab bombarding activity badh jayega, dispersion medium hai na uska round, जब हम हीट अप करेंगे तो डिस्पर्शन मीडियम के मॉलिक्यूल्स को एनर्जी मिलेगी, ज्यादा एनर्जी से मूव करेंगे, और व्हाइल दे आर मूविंग हीट द कोलाइडल पार्टिकल्स, किसको हीट करेंगे, कोलाइडल पार्टिकल्स, तो उसके ऊपर जो लेयर सेट हुआ था उसको डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा, एंड दैट्स व्हाई द रिड्यूस द चार्ज ऑन द पार्टिकल एंड अल्टीमेटली लीड्स टू सेटलिंग डाउन इन द फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेट्स। ओके, अब बार बार मैं स्टोरी नहीं कर रहा हूँ, रिड्यूसिंग द चार्ज से लेके प्रेसिपिटेट्स बनने का स्टोरी बार बार रिपीट नहीं कर रहा, ऑलरेडी बोल दिया है। चार्ज रिड्यूस हो जाएगा, रिपल्सन कम हो जाएगा, एक दूसरे से नजदीक जाएंगे, एग्रीगेट हो गए, प्रेसिपिटेट्स बनेगा। बाय प्रेजेंस डायलिसिस, मतलब कि बार बार आप डायलिसिस करते हो, देन सो व्हाट हैपन, अ प्रोलॉन्ग्ड डायलिसिस यानी लंबे टाइप का डायलिसिस करने से ट्रेस ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट इन द सॉल्ट आर ऑल्सो रिमूव एंड ऑलमोस्ट कंप्लीटली एंड द कोलाइडल बिकम्स अनस्टेबल अल्टीमेटली कोएगुलेट्स, क्योंकि स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट शुड बी देयर फॉर स्टेबिलाइजेशन ऑफ लायोफोबिक सॉल्ट। पता है ना आपको, हमने पढ़ा था लायोफोबिक सॉल्ट में हमें एक स्टेबिलाईजर की जरूरत पड़ती है, तो हमें थोड़ा सा इलेक्ट्रोलाइट रखना पड़ेगा, बार बार डायलिसिस करेंगे तो थोड़ा सा इलेक्ट्रोलाइट भी निकल जाएगा, दैट्स व्हाई सॉल्ट क्या हो जाएगा, अनस्टेबल। बाय एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, व्हेन एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रोलाइट इज एडेड बाय इन द कोलाइडल पार्टिकल्स आर प्रेसिपिटेटेड, then the reason is that collider interact with the ions carrying charge opposite to that present on themselves. अपने आप जो चार्ज है उससे opposite charge पे वो क्या करेंगे, reaction करेंगे, उसके साथ मिलेंगे,
जैसे कि नेगेटिव है तो वो पॉजिटिव आयन को सिक करेंगे और पॉजिटिव है तो नेगेटिव आयन को, एंड दस पॉसिस व्हाट न्यूट्रलाइजेशन, प्लस माइनस न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस करेंगे एंड लीडिंग टू देयर कोएगुलेशन, फिर वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कोएगुलेशन। द आयन रिस्पॉन्सिबल फॉर द न्यूट्रलाइजेशन ऑफ द चार्ज ऑन द पार्टिकल इज कॉल्ड कोएगुलेशन आयन। जो आयन एक कोएगुलेशन करवाता है उसको हम कौन सा आयन बोलेंगे, कोएगुलेशन आयन। अ नेगेटिव आयन कॉज अ प्रेसिपिटेशन ऑफ पॉजिटिवली चार्ज सॉल्ट एंड वाइस वर्सा। कोई नेगेटिव आयन किसका कोएगुलेशन करवा सकता है, पॉजिटिव चार्ज सॉल्ट, या तो फिर कोई पॉजिटिव आयन होगा तो किसका कोएगुलेशन करवाएगा, नेगेटिव सॉल्ट का। नाउ इट हैज बीन ऑब्जर्व दैट जनरली ग्रेटर द वैलेंस ऑफ द फ्लोक्युलेटिंग आयन एडेड देन द ग्रेटर इज इट्स पावर टू कॉज प्रेसिपिटेशन। जो आयन हम ऐड कर रहे हैं अगर उसका वैलेंस ज्यादा है, जैसे कि ये तीन आयन है उसमें प्लस थ्री इसका वैलेंस सबसे ज्यादा है, तो उसका ये जो पावर है, पावर ऑफ प्रेसिपिटेशन वो सबसे ज्यादा है, और इसका वैलेंस कम है वन, इसका थ्री है, यहाँ पे टू है और यहाँ पे वन है, तो इसका पावर क्या हो जाएगा, कम। एंड दिस लॉ इज नोन एज हार्डली-सूज रूल। एंड इन कोएगुलेशन ऑफ नेगेटिव सॉल्ट फ्लॉक्युलेटिंग पावर इज इन ऑर्डर ऑफ एल प्लस थ्री हैज द हाईएस्ट पावर, क्योंकि उसके ऊपर कितना वैलेंस है, थ्री। ओके, उससे ज्यादा होता किसका पता है, एन एच फोर प्लस नहीं होता, सॉरी प्लस फोर वाला मेजोरिटी कोई है नहीं, तो ए एल प्लस थ्री, फिर उसका जैसा कितना हो किसका होगा, एफ ई प्लस थ्री। ओके, प्लस थ्री वालों का ज्यादा, फिर प्लस टू, फिर प्लस वन। सिमिलरली इन द कोएगुलेशन ऑफ पॉजिटिव सॉल्ट फ्लोक्युलेटिंग पावर इज इन ऑर्डर ऑफ नेगेटिव सॉल्ट, पॉजिटिव सॉल्ट है ना तो नेगेटिव आयन चाहिए, तो नेगेटिव आयन में कौन आया, Fe(CN6) 4 माइनस, फिर PO4 3 माइनस, फिर SO4 2 माइनस, फिर Cl माइनस। ऐसे समय में जैसे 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 वैलेंस कम होता गया, पावर क्या होता गया, कम। फिर एक एक कोएगुलेशन में एक टर्म की जरूरत पड़ती है विच इज नॉन एज कोएगुलेशन, या तो फिर कोएगुलेटिंग वैल्यू। नाउ व्हाट इज दिस कोएगुलेटिंग वैल्यू, द मिनिमम कॉन्सेंट्रेशन, इट इज द वैल्यू ऑफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एन इलेक्ट्रोलाइट इन अ मिलीमोल्स पर लीटर रिक्वायर टू कॉज प्रेसिपिटेशन ऑफ सॉल्ट इन अ हाउ मच टाइम, दैट इज नॉन एज कोएगुलेटिंग वैल्यू। द स्मॉलर द क्वांटिटी नीडेड हायर विल बी द कोएगुलेटिंग पावर ऑफ आयन। अगर ये तीन हम ले तो इसमें हमें एल प्लस थ्री का स्मॉल क्वांटिटी लेना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि उसका पावर क्या है, ज्यादा, बट इसका पावर कम है तो उसका क्वांटिटी क्या लेना पड़ेगा, आया समझ में। कोएगुलेशन ऑफ लायोफिलिक सॉल्ट, देर आर टू फैक्टर्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द स्टेबिलिटी ऑफ लायोफिलिक सॉल्ट एंड दिस फैक्टर आर चार्ज एंड सॉल्वेशन। लायोफिलिक मतलब ऑलरेडी अट्रैक्शन है, तो एक तो उनका चार्ज जो होता है वो अभी हमने देखा चार्ज का कितना इंपॉर्टेंस है, एक दूसरे के नजदीक नहीं आने देता, कोलाइडल पार्टिकल्स को रिपल करके रखता है, यानी कि एग्रीगेट होने से बचाता है, दैट इज द मेन फंक्शन ऑफ द चार्ज। दूसरा है सॉल्वेशन, लायोफिलिक है तो इजिली वो सॉल्वेशन करेंगे इसके अंदर डिस्पर्शन मीडियम के अंदर, तो दोनों फैक्टर है। दूसरा, व्हेन दिस टू फैक्टर आर रिमूव्ड लायोफिलिक सॉल्ट्स कैन बी, दो फैक्टर अगर हम निकाल दें तो लायोफिलिक कोएगुलेट हो जाता है। जैसे लायोफोबिक में हमने क्या पढ़ा था, लायोफोबिक इज द रिपलिंग वन, ओके, सॉल्वेंट रिपलिंग, दैट्स व्हाई उसमें स्टेबिलाइजर चाहिए, एज अ इलेक्ट्रोलाइट हम स्टेबिलाइजर यूज, एज अ स्टेबिलाइजर हम इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दे रहे, अगर वो इलेक्ट्रोलाइट निकाल ले तो कोएगुलेट हो जाता था, अभी पढ़ा हमने, क्लियर। वैसे यहाँ पे भी दो फैक्टर है जिसकी वजह से सॉल्ट स्टेबल है, वो दोनों हटा दें तो क्या होगा, कोएगुलेशन। दिस इज डन बाय बाय एडिंग इलेक्ट्रोलाइट, अगर हम इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर रहे हैं मतलब किसको इफेक्ट कर रहे हैं, चार्ज को, एंड बाय एडिंग सुटेबल सॉल्वेंट, यानी कि किसको इफेक्ट कर रहे हैं, सॉल्वेशन। व्हेन अ सॉल्वेंट सच एज अल्कोहल एसीटोन आर एडेड टू द हाइड्रोफिलिक सॉल्ट द डिहाइड्रेशन ऑफ डिस्पर्स्ड फेज अकर्स, डिहाइड्रेशन होगा, एंड अंडर दिस कंडीशन अ स्मॉल क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रोलाइट कैन ब्रिंग अबाउट द कोएगुलेशन। अगर थोड़ा सा भी क्वांटिटी का इलेक्ट्रोलाइट का आप डाल दोगे तो क्या हो जाएगा, कोएगुलेशन। प्रोटेक्शन ऑफ कोलाइड, वैसे लायोफिलिक को प्रोटेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती बिकॉज इट सेल्फ सॉल्वेंट लविंग, जो लायोफोबिक है जो सॉल्वेंट रिपलिंग है उनको प्रोटेक्ट करने की जरूरत पड़ेगी स्टेबलाइजेशन के लिए, सो लायोफिलिक सॉल्ट्स आर मोर स्टेबल देन द लायोफोबिक। This is due to the fact that lyophilic colloids are extensively solvated and colloid particles are covered by the sheath of liquid in which they are dispersed. Okay, वो extensively solvated होते हैं, उनका solvation ज्यादा है। और दूसरा,
लिक्विड लविंग है ना, तो उनके अराउंड एक फिल्म होगा, सेथ होगा लिक्विड का, क्लियर। वेयर एज लायोफिलिक कोलाइड्स हैव अ यूनिक प्रॉपर्टी ऑफ प्रोटेक्टिंग लायोफोबिक कोलाइड। हाउ? व्हेन लायोफिलिक सॉल्ट इज एडेड टू लायोफोबिक सॉल्ट, लायोफिलिक पार्टिकल्स फॉर्म अ लेयर अराउंड द लायोफोबिक पार्टिकल्स। एक लायोफोबिक पार्टिकल्स होगा, उसके अराउंड ऐसे एक लेयर बनेगा, किसका? लायोफिलिक का। देन और फिर मीडियम आएगा, तो मीडियम ऑफ लायोफोबिक के बीच में कौन आ गया? लायोफिलिक आ गया। एंड लायोफिलिक कोलाइड्स यूज्ड फॉर सॉरी एंड देन दस प्रोटेक्ट द लेटर फ्रॉम इलेक्ट्रोलाइट्स, और मीडियम में होगा इलेक्ट्रोलाइट्स, तो इलेक्ट्रोलाइट्स को अगर लायोफोबिक तक पहुंचना है तो बीच में कौन आ गया? लायोफिलिक, तो उससे वो क्या करेगा? प्रोटेक्ट। लायोफिलिक कोलाइड्स यूज्ड फॉर दिस पर्पस कॉल्ड प्रोटेक्टिव कोलाइड्स।